तो दोस्तों, हिंदी लुकअप में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि गर्दन से आवाज़ आने के क्या कारण होते हैं, यानी गर्दन के कड़कने की आवाज़ आने के पीछे क्या कारण होते हैं और गर्दन को बजाने के या गर्दन के पटाखे निकालने से आपको क्या नुकसान या खतरे हो सकते हैं और इसके क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, गर्दन के कड़कने की आवाज़ आना या गर्दन से पटाखे नुमा आवाज़ आना हम में से बहुत से लोग करते हैं। गर्दन के कड़कने की आवाज़ आना या पटाखे जैसी धीमी आवाज़ आना का सबसे पहला कारण यह होता है कि आपके गर्दन में जॉइंट्स पाए जाते हैं, हड्डियों के जोड़ पाए जाते हैं। एक द्रव भरा होता है जिसमें कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड नामक गैस पाई जाती हैं। जब आप अपनी गर्दन को मोड़ते हैं या ऊपर नीचे करते हैं तो आपके जोड़ों के बीच में, गर्दन के जोड़ों के बीच में जो द्रव पाया जाता है उनसे गैस बुलबुलों के रूप में निकलती है, जिससे कि आपको कड़कने की आवाज़ सुनाई देती है। गर्दन को बाएं दाएं या ऊपर नीचे मोड़ने पर आपके गर्दन में पाए जाने वाले लिगामेंट्स और टेंडन में गति होने के कारण भी गर्दन मोड़ने पर आपको आवाज़ आ सकती है। इसके अलावा जिन लोगों को आर्थराइटिस की समस्या होती है उनको गर्दन से घिसने जैसी आवाज़ आने की शिकायत रहती है। ऐसा इसलिए होता है कि आपके आर्थराइटिस के कारण आपके गर्दन के जोड़ जो होते हैं वो खुरदरे हो जाते हैं और जब आप अपनी गर्दन को बाएं दाएं हिलाते हैं तो आपको हड्डी के घिसने जैसी आवाज़ आती है, जो कि आर्थराइटिस के कारण होती है। दोस्तों, कुछ लोग गर्दन से आवाज़ निकालने को अपनी आदत बना लेते हैं। तो समय समय पर अपनी गर्दन से आवाज़ निकालने की कोशिश करते रहते हैं और गर्दन को यदि आप सही तरह से हिलाते डुलाते नहीं हैं, आप जानबूझकर गर्दन से कड़कड़ाने की आवाज़ निकालते हैं, तो ऐसा करना आपके लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है। इससे जुड़े हुए कई खतरे होते हैं। इसलिए यदि आपको लगता है आपके गर्दन में नस चढ़ गई है, नाड़ चढ़ गई है या आपको नस चढ़ने के कारण दर्द महसूस होता है, तो आपको किसी अच्छे डॉक्टर या फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाकर ही अपनी प्रॉब्लम का इलाज करवाना चाहिए। गर्दन से जानबूझकर आवाज़ जो लोग निकालते हैं उनको हम गर्दन कड़कड़ाने के या गर्दन से पटाखे जैसी आवाज़ निकालने के खतरों के बारे में बताने जा रहे हैं। सबसे पहला खतरा होता है यदि आप जानबूझकर गलत डायरेक्शन में या गलत जोर लगाकर गर्दन को कड़कड़ाते हैं या आवाज़ निकालते हैं, तो ऐसा करने से आपके गर्दन में पाई जाने वाली वर्टिब्रल धमनी जो होती है उसको नुकसान पहुंच सकता है। आपको ब्रेन हेमरेज की समस्या हो सकती है। बार बार गर्दन के पटाखे निकालने के कारण आपके दिमाग में सही तरह से ऑक्सीजन ना पहुंचने के कारण आपको ब्लड क्लॉट जमने की, यानी कि दिमाग में खून का थक्का जमने की प्रॉब्लम हो सकती है। बार बार गर्दन से आवाज़ निकालने के लिए गर्दन को मोड़ने से आपको गर्दन की जॉइंट्स के कमज़ोरी की समस्या हो सकती है। बार बार गर्दन को मोड़ने की आदत से आपकी स्पाइन जो है, आपकी स्पाइनल कॉर्ड को नुकसान पहुंचता है और ऐसा होने से आपको आर्थराइटिस होने की समस्या बहुत अधिक बढ़ जाती है। दोस्तों, गर्दन के मोड़ने के ये जो नुकसान हैं या साइड इफ़ेक्ट हैं या खतरे हैं वो छोटी उम्र में कम होते हैं। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे आपको गर्दन मोड़ने से नुकसान हो सकते हैं। दोस्तों, गर्दन कड़कड़ाने के फ़ायदों की बात करें तो फ़ायदा आपको तभी मिलता है जब आप किसी अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट या डॉक्टर की देखरेख में या उनके द्वारा अपनी गर्दन से जुड़ी हुई समस्या का इलाज करते हैं या करवाते हैं। गर्दन मुड़ने से आवाज़ आने पर फ़ायदा उन लोगों को अधिक होता है जो कि माइग्रेन या गर्दन में दर्द की समस्या से जूझ रहे होते हैं या जिन्हें कमर का दर्द होता है। तो दोस्तों, यदि आपको गर्दन को बार बार मोड़ने की या गर्दन से आवाज़ निकालने की आदत पड़ गई है तो उसको छोड़ने में ही भलाई है। यदि आपके गर्दन में कोई समस्या है तो आपको किसी अच्छे हड्डियों के डॉक्टर या फिजियोथेरेपिस्ट से इलाज लेना चाहिए ताकि आपको बार बार गर्दन मोड़ने से कोई नुकसान ना हो पाए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।